उल्टी भी आती है क्या? उल्टी ऐसे आती है। और सर्दी कम क्यों हो रही है क्या? हाँ, सर्दी कब से हो रहा है? परसों से हो रहा। अरे बिल्कुल बंद कर दिया तूने। तो पंखा चालू कर दो, 3 पे कर दो। ये हाँ 3 पे कर दो, नीचे नीचे कर दो, इधर इधर इस साइड ओके बस। पानी वानी पीते नहीं पीते? धड़कन बढ़ी हुई है, बीपी बहुत लो है आपकी। खाना नहीं खाते हो क्या? तो इतना कम बीपी कम कैसे है? उल्टी हुआ आपको? मुझे से लगता है उल्टी से है। उसका जांच करने वाला कोई नहीं कितने दिन से नहीं हुआ? पीरियड कितने दिन से नहीं है आपको? उल्टी आ रहा है। उल्टी तो बस बुखार है ना, जैसे कोई बात नहीं, ले लीजिए, चेक कर लीजिए। चेक कर लेता तो ठीक है। ठीक, कोशिश दोनों में एक का कर लेना, ठीक है? ठीक है। एक खा भी आप दूसरे से कर लेना। ठीक। इसका ताकत का बोली थी कमजोर शीशी तब किसी से सरकारी कहाँ आती है? नहीं सरकारी से नहीं आती है। ये एक रोटी सुबह खाई, बुखार कितना ज़्यादा रहता है क्या आपको? नहीं बुखार थोड़ा रहा था। ये एक गोली सुबह खाइए, एक गोली शाम को खाइए, ठीक है? ये भी एक गोली सुबह खाइए, एक गोली शाम की खाइए, ठीक है? ये एक गोली डेली की रात को खाना है, ठीक है? ये एक गोली सुबह खाना खाने के बाद, ये सुबह शाम खा लीजिए, ठीक है? और पहले टेस्ट कीजिए, और उसमें पॉजिटिव आता है तो बता दो, मतलब पॉजिटिव आए तो भी खा लेना, अगर नेगेटिव आती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ठीक है? वैसे अगर पॉजिटिव भी आएगा तो ये सेफ दवाई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है? खा जाना, सबसे पहले ये वाला खाना, उसके बाद में ये सब खाना। और ये बीपी कम है तो उसका बीपी है कम है तो पानी ज़्यादा पिएगी। अगर हम ORS दे देंगे, इलेक्ट्रोलाइट पाउडर दे देंगे तो उससे तो खोंकी भी होगी ना, वो खोंकी हो रखी है ना, कोई बात नहीं, एक दो से दे दीजिए पानी। ज़्यादा ठंडा पानी में मत घोल के पीजिए, ठीक है? नॉर्मल पानी है उसमें घोल के पी लीजिए, 1 लीटर पानी में 1 लीटर पानी में घोल लेना, ठीक है? अगर 1 लीटर आज घोलोगे तो आज ही पीना है, ये नहीं कि कल तक रखा कल भी पी लीजिए। और अगर आप चाहते हो कि हम ये 1 गिलास ही पीना चाहते हैं, 1 गिलास में 1 चम्मच घोल के पी सकते हैं, ठीक है? ये 1 लीटर पानी तो भर में पी लेगा ये। 1 लीटर पानी ये थोड़ी कि अभी घोल लिया 1 लीटर हिसाब में पीना, 1 लीटर में घोल लेगी तो शाम तक पीती रहेगी उसको, जो भी पानी पिएगी उसको पीती रहेगी। ये बात कहाँ को भी बैठिए। कल से ज़्यादा